दोस्तों नमस्ते प्रणाम। आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद कर रही हूँ आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों आप सभी के बीच मैं एक गीत सुनाने जा रही हूँ। अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों, और मेरा भी सपोर्ट कीजिए। हमारे उत्तम उत्कर्ष चैनल को आप लोग ढेर सारा प्यार दुलार दीजिए। दोस्तों आप सभी के बीच मैं गीत प्रस्तुत करने जा रही हूँ। आप सभी के बीच मैं एक नाच गीत सुनाने जा रही हूँ। अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब करना दोस्तों। मैं तो तेरे गले की हार राजा क्यों लाए सौतनिया, मैं तो तेरे गले की हार राजा क्यों लाए सौतनिया। जो मैं होती लूली लंगड़ी तो लाते सौतनिया, जो मैं होती लूली लंगड़ी तो लाते सौतनिया। मेरी हिरनी जैसी चाल राजा क्यों लाए सौतनिया, मेरी हिरनी जैसी चाल राजा क्यों लाए सौतनिया। मैं तो तेरे गले की हार राजा क्यों लाए सौतनिया। जो मैं होती काली कलूटी तो लाते सौतनिया, जो मैं होती काली कलूटी तो लाते सौतनी। मैं तो गोरी सुंदर नारी राजा क्यों लाए सौतनिया, मैं तो गोरी सुंदर नारी राजा क्यों लाए सौतनी। मैं तो तेरे गले की हार राजा क्यों लाए सौतनिया, क्यों लाए सौतनिया राजा क्यों लाए सौतनिया। मैं तो तेरे गले की हार राजा क्यों लाए सौतनिया। मैं तो सुंदर जैसी नारी राजा क्यों लाए सौतनिया। मैं तो तेरे गले की हार राजा क्यों लाए सौतनिया।